दोस्तों, अगर आपके मोबाइल से साउंड आना बंद हो गया है और आपको लगता है कि मेरे मोबाइल का स्पीकर खराब है, तो ये सोचना आपका बिल्कुल ही गलत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा सेटिंग बताने वाला हूं जो अगर आप अपने मोबाइल के अंदर कर लेते हैं ना, तो आपके मोबाइल का साउंड बिल्कुल पहले जैसा हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं टेक्निकल वीडियो लेकर इस चैनल पर आते रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। देन जैसे ही प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा ना, तो यहाँ पर हम लोगों को सिंपली सर्च कर देना है साउंड बूस्टर, SOUND बूस्टर। साउंड बूस्टर जैसे ही लिख कर सर्च करेंगे ना, तो हम लोगों के सामने साउंड बूस्टर का ये एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो इसी एप्लीकेशन को हम लोग को अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना है, क्योंकि इसी एप्लीकेशन के थ्रू हम अपने मोबाइल के साउंड को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये एप्लीकेशन अब मेरे मोबाइल में इंस्टॉल हो रहा है, तो हम लोग को यहाँ पर थोड़ा देर वेट कर लेना है। इस एप्लीकेशन की रेटिंग का बात करें तो इसको 4.5 का रेटिंग मिला हुआ है और इसको 10M लोगों ने डाउनलोड भी किए हुआ है। तो ये काफी अच्छा एप्लीकेशन है। तो दोस्तों, अब ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है। तो चलिए ओपन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही ओपन पर क्लिक करेंगे ना फर्स्ट टाइम, तो यहाँ पर हम लोगों को वार्निंग का एक नोटिस देखने को मिलेगा। तो हम लोगों को क्या करना है, ओके पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से अलाउ परमिशन दे देना है। दोस्तों, अब अलाउ परमिशन देने के बाद यहाँ पर टर्न ऑन इक्वलाइजर है, तो इसको क्या करना है, इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद दोस्तों क्या करना है, हम लोगों को यहाँ पर एक ऐप देखने को मिले, इसको क्लोज कर देना है। अब हम लोग को इस साउंड को पूरा फुल कर देना है। फुल कर देना है, जो भी साउंड है ये पूरा हम लोग को फुल कर देना है। फुल करने के बाद यहाँ पर साउंड आप इंक्रीज ऐसे बूस्ट कर सकते हैं, जितना साउंड आप रखना चाहते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं वार्निंग भी रेड में दिखा रहा है कि इतना साउंड आपके मोबाइल के लिए ठीक ठाक है। 29% बूस्ट आप अपने मोबाइल के साउंड को कर सकते हैं। इससे ज्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों क्या होगा, आपके मोबाइल का स्पीकर भी फट सकता है। तो इसको आप लोग अपने हिसाब से कर लीजिएगा। ये सेटिंग करने के बाद दोस्तों, जैसे ही आप अपने मोबाइल के YouTube के अंदर कोई भी वीडियो देखिएगा या कोई भी म्यूजिक सुनिएगा, तो आपके मोबाइल का साउंड काफी ज्यादा इंक्रीज देखने को मिलेगा। तो आई होप दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों लोगों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी इस ट्रिक को सीख सके और अपने मोबाइल के साउंड को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सके। फिर से मिलेंगे नए टेक्निकल वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।